अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट असमतुल्लाह एंड वंस अगेन वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल उर्दू टैग। तो फ्रेंड्स, आज एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हूं। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही कमाल एप्लीकेशन लेकर आया हूं। तो वो एप्लीकेशन क्या है? उस एप्लीकेशन के ज़रिए जो है ना आप अपने नेम की रिंग ट्यून बना सकते हैं, 3D रिंग ट्यून, वो भी बहुत ही आसानी से। बस आपको करना क्या होगा कि इस एप्लीकेशन में जस्ट जाके जो है ना आपने अपना नाम लिखना है। अपना नाम लिख दें, किसी भी दोस्त का नाम लिख दें जिसके जो है ना नाम के आपने रिंग ट्यून बनानी है। तो बहुत ही आसान तरीका है इस तरह की जो है ना 3D रिंग ट्यून। तो इस तरह की रिंग ट्यून आप कैसे बना सकते हैं? तो इसके लिए जो है ना आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। तो इस एप्लीकेशन की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से जाके जो है ना आप इसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जैसे आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे तो आपके सामने जो है ना इस तरह का कोई आइकॉन इसका सामने आपके सामने आ जाएगा। तो इस एप्लीकेशन का नाम है FDMR। तो जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का जो है ना इसका इंटरफेस शो होगा। तो अब आपने करना क्या है, एक पहले नंबर पे जो लिखा है मेगा रिंग ट्यून और दूसरे पे है सर्च रिंग ट्यून। तो आपने जो है ना दूसरे नंबर वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे आपने आके क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ जो है ना इस तरह का इंटरफेस होगा। तो सबसे ऊपर लिखा हुआ है इंटर फर्स्ट नेम। यहाँ पे जो है ना आपने अपना नाम लिखना है, या भी जिस फ्रेंड को भी जो है ना आपने रिंग ट्यून बना के देनी है उसके नाम की। तो यहाँ पे जो है ना आपने जस्ट उसका नाम लिख देना है। तो सबसे पहले मैं जो है ना अपने नाम की रिंग ट्यून बनाने वाला हूँ। तो ये मैंने अपना नाम लिख दिया है और यहाँ पे नीचे मैंने इसको ओके कर दिया है। तो मेरे नाम की बहुत सारी एप्लीकेशन जो है ना रिंग ट्यून आ चुकी हैं। मतलब सिर्फ मेरा असमत न्यू वेब म्यूज़िक, इसके अलावा असमत रिंग ट्यून जो मेरी सिंपल मेरे नाम की है वो ये पड़ी है असमत रिंग ट्यून। इसके अलावा असमत असकाई, इसके अलावा असमत नेम अलार्म रिंग ट्यून, मेरे नाम की जो है ना रिंग अलार्म की जो है ना रिंग ट्यून है। इसके अलावा और भी बहुत सारे जो है ना नाम है इससे मेरे नाम से जो है ना मिलते जुलते। तो अब मैं सिर्फ अपने नाम की जो है ना रिंग ट्यून डाउनलोड करूँगा। तो यहाँ पे जो है ना मैं अपने गो टू डाउनलोड वाले ऑप्शन में जाऊँगा। तो यहाँ पे बहुत सारी जो है ना रिंग ट्यून्स मौजूद हैं। कोई भी रिंग ट्यून जो है ना आपने सेलेक्ट कर लेनी है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो है ना आप इजीली यहाँ पे जो है ना इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं सबसे पहले अपनी जो है ना रिंग ट्यून चेक करता हूँ कि मुझे इस तरह कैसे आपको जो है ना सुनने को मिलेगी रिंग ट्यून। तो यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है ना अब आपके सामने ये कोई आपसे बात करना चाहता है। कोई आपसे बात कर। इसके अलावा और भी बहुत सारे प्यारे स्टाइल हैं इस तरह के वीडियो में रिंग ट्यून बनाने के। असमत, किसी ने आपको दिल से याद किया है। असमत, किसी। इसके अलावा और भी बहुत सी जो है ना प्यारी प्यारी रिंग ट्यून्स हैं। बस जस्ट आपने यहाँ पे कोई भी जो है ना सिलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पे रिंग ट्यून डाउनलोड रिंग ट्यून वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है और आपकी रिंग ट्यून जो है ना ईजीली यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी। तो मैंने जस्ट डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक किया। और भी बहुत सारे ये देखें, बहुत प्यारी प्यारी रिंग ट्यून हैं। यहाँ पे जो है ना कोई भी अपनी जो है ना रिंग ट्यून सेलेक्ट कर सकते हैं ईजीली। तो फ्रेंड्स, अब चलते हैं इसके एक और ऑप्शन की तरफ। वो क्या है? असमत नेम अलार्म रिंग ट्यून। तो यहाँ पे मैं इसको क्लिक करता हूँ। मतलब सुबह जो भी आप अलार्म लगाते हैं या किसी भी टाइम का जो है ना आप अलार्म लगाते हैं उसके लिए इन्होंने एक अलहदा जो है ना इसकी ट्यून बनाई। जस्ट आपको समझाने के लिए जो है ना मैं किसी भी एक रिंग ट्यून पे जो है ना ओके करता हूँ। तो यहाँ पे जो है ना मैं इस जो है ना अपनी रिंग ट्यून पे जो है ना सेलेक्ट करता हूँ। इसको जो मैंने ओके कर दिया। ओके करने के नीचे इस प्ले वाले बटन पे आपने क्लिक कर देना है। Wake up Asmat, wake up Asmat, wake up Asmat, wake up Asmat। इसके अलावा और भी बहुत सारी जो है ना यहाँ पे अलार्म ट्यून्स हैं। कोई भी जो है ना आपने इजीली यहाँ पे डाउनलोड कर लेनी है। डाउनलोड करने के बाद जो है ना आप इसको सुबह हो गई है जाग जीरे असमत, सुबह हो गई है जाग जीरे। अपनी जो है ना अलार्म की जो है ना रिंग ट्यून बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह जो है ना आप अपने नेम के जो है ना रिंग ट्यून बना सकते हैं और इसके अलावा अपने नाम के जो है ना अलार्म ट्यून भी बना सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आज की मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।